रिसेंटली मैंने अपने फूल के पौधों के कलेक्शन में इंग्लिश रोज को ऐड किया है। गुलाब के पौधे की न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स बहुत हाई होती है, इसलिए सॉइल मिक्स में 70% गाय के गोबर का खाद लिया है, बाकी गार्डन सॉइल और कोकोपीट। बोन मील ऐड करना बिल्कुल भी स्किप ना करे, मैंने 2 मुट्ठी बोन मील लिया है। और जैसे हर प्रकार के पौधों को टेराकोटा का पोट ज्यादा पसंद होता है, गुलाब के लिए भी मैंने 12 इंच का टेराकोटा का पोट लिया है। पोटिंग के दौरान एक्स्ट्रा केयरफुल रहते हुए मैंने जड़ों के आसपास 2 मुट्ठी नीम खली का प्रयोग भी किया है और उसके बाद पोट को फिल कर दिया। गुलाब के पौधे की मिट्टी एकदम सूखी ना होने दें और उससे पहले ही पानी दे दें। ज्यादा से ज्यादा फूल पाने के लिए पोटिंग के 1 हफ्ते बाद पौधे को फुल सन में रख दीजिए।